रुई जैसी दिखती है ये चिड़िया, जापान में पाई जाती है ये बर्फीली परी। इस दुनिया में कई ऐसे जीव हैं जिनकी खूबसूरती को देखकर अपने आप ही दिल खुश हो जाता है। इसी कड़ी में आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी खूबसूरत चिड़िया की जो रुई की गेंद जैसी दिखाई देती है। जापान में पाई जाने वाली इस चिड़िया को बर्फीली चिड़िया के नाम से भी जाना जाता है। इस चिड़िया का नाम शिमा एनागा है, जो जंगलों, पार्कों और पहाड़ों में पाई जाती है। शिमा एनागा पक्षी पेड़ों का रस पीकर और कीड़े मकोड़े खाकर जीवित रहते हैं, लेकिन इन्हें बड़े पक्षी जैसे बाज, चील और कौवे से खतरा होता है।